नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। दोपहर के बज चुके हैं 1 और मैं आया था अपने जंगल वाली साइड में और यहाँ पे बहुत ही सुंदर फूल खिले हुए हैं, बहुत सारे मल्टी कलर्स में। इसको हम बिल्कुल कह सकते हैं कि नेचर का सौंदर्य। बहुत ही टाइप के फूल जो हैं वो यहाँ पे खिले हुए हैं और जिस डाल पे ये खिले हुए हैं इसको हम अपनी भाषा में इसको बुलाते हैं पांचफुल्ली, जिसको बूटी के नाम से ये जानी जाती है। अगर इसके पत्ता पशु या गाय भैंस कोई भी जानवर खा ले तो उसकी स्किन जो है वो पूरी फट जाती है। मतलब बहुत ही ज़्यादा गर्म तसीर के इसके पत्ते होते हैं और जानवर जो है वो मर जाते हैं, लेकिन इसके सारे पत्ते ही ख़राब नहीं होते। कोई बीच का एक आधा पत्ता जो है वो ख़राब होता है, जिसको खाने से जानवरों की मौत तक हो जाती है। तो हमारे इधर इसको बोलते हैं पांचफुली बूटी और हमारे जंगलों में ये काफ़ी पाई जाती है। खुशबू इसकी बहुत ही अच्छी आती है, फूल इसके ऊपर बहुत ही अच्छे खिलते हैं, रंग बिरंगे। 12 महीने इसके ऊपर फूल खिलते रहते हैं और अफ्रीकन कंट्री में इसकी चाय भी बनाकर पीते हैं इसकी पत्तियों की, लेकिन हमारे इधर इंडिया में इसको बिल्कुल भी नहीं